सर्दी हो या गर्मी, खांसी कभी भी आपको अपनी गिरफ्त में ले सकती है। जरा सा मौसम में बदलाव होता नहीं है कि यह इरिटेटिंग बीमारी हमें जकड़ लेती है। सर्दी के मौसम में तो ठंड और सर्द हवाएं सबसे पहले गले पर अटैक करती हैं। बहुत सारे लोगों को वायु प्रदूषण के बढ़ते स्तर के चलते खांसी की एलर्जी होने की शिकायत भी रहती है। ऐसे में आज हम आपको प्राकृतिक घरेलू उपचार के बारे में बताएंगे जो आपकी इस परेशानी को जड़ से खत्म कर देगा, क्योंकि यह खास इलाज एक रामबाण इलाज है। तो सबसे पहले जानते हैं कौन सी है ये खास सामग्रियां जो आपको इस इरिटेटिंग बीमारी से निजात दिला सकती है। दोस्तों, इसके लिए आपको चाहिए 1 चुटकी हल्दी, आधा इंच अदरक, 4 से 5 तुलसी के पत्ते, 1 कप पानी और 1 चम्मच शहद और उसके साथ मुलेठी। जी हाँ, मुलेठी आपको आसानी से फॉर्च्यून की दुकान में मिल जाएगी या आपके आसपास के स्टोर्स में अवेलेबल होगी, आप ले सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको एक बर्तन में पानी गर्म करना है। अब आपको इसमें 1 चुटकी हल्दी, तुलसी के पत्ते डाल देने हैं और इसे तब तक उबालना है जब तक यह पानी उबल कर आधा न रह जाए। इसके बाद गैस बंद कर दें और इसमें आपको मिला देना है शहद। दोस्तों, अगर आपको गले में ज्यादा खराश महसूस हो रही है तो आप इसमें मुलेठी भी मिला सकते हैं। मुलेठी आपके गले में जितनी भी खराश होती है या फिर इन्फेक्शन होता है उसको दूर करने के लिए बहुत ही उपयोगी साबित होती है। दोस्तों, जैसे ही आप मुलेठी मिलाएंगे उसके बाद यह खास दवा तैयार हो चुकी है। आपको दिन में इसे सिर्फ और सिर्फ 2 बार लेना है। यह आपकी खांसी को दूर कर आपके इम्यूनिटी पावर को बढ़ा देगा और इसके साथ ही आपको खांसी या सर्दी जुकाम जैसी तकलीफ बिल्कुल भी नहीं होगी। तो दोस्तों, अगर आपको हमारी ये खास जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर अवश्य करें। धन्यवाद।